मैं ब्लॉग एंड चैनल आप सबके साथ है। मेरी वीडियो मस्त होगा। तो हम गणेश जी को लेने आ चुके हैं और गणेश जी को उठा रहे हैं। अब गणेश जी को हम पहुंचाएंगे उनके स्थान पर और हमारे घर से चले जाएंगे। गणेश जी बहुत याद आएंगे, इतने दिनों तक हम उन्होंने रखा। तो गाइस उठाते हैं और चलते हैं गणेश जी का विसर्जन करने। बोलो गणपति बप्पा मोरिया, अगले बरस तू जल दिया। तो भाई उठा लिया हमने गणेश जी। यांश जय जय कर लो, जय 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 कर लो, जय जय। गणपति बप्पा मोरिया, अगले बरस तू जल दिया। गणपति बप्पा मोरिया, अगले बरस तू जल दिया। तो आज हमने उठा लिया, हम निकल पड़े हैं गणेश जी को लेके विसर्जन के लिए। चलो स्टार्ट कर गाड़ी। हमारे गणेश जी, पहले हम जाते हैं गणेश मंदिर। चलते हैं गाइस गणेश मंदिर। चल भाई, हमारे गणेश जी बैठ चुके हैं गाड़ी पे और हम चल चुके हैं विसर्जन के लिए गणेश मंदिर की तरफ जाते हुए। तो गाइस हम गणेश मंदिर आ चुके हैं और हम अपने बप्पा के दर्शन कराते हैं अपने गणेश जी मंदिर से, जहाँ पे हमने उनके शुरुआत करी थी। वहीं पे उनके हम लास्ट दर्शन कराते हैं। फिर हम चलते हैं गंगा जी की ओर। और देख सकते हैं, रुक जा भाई, हम गणेश मंदिर आ चुके हैं। और चलते हैं, हमने दर्शन करा लिए अपने गणपति बप्पा जी के। और देखिए यहाँ के गणेश जी जा चुके हैं। खूब होली बोली होती है गणेश जी के साथ, रंग उड़ाया जाता है। तो अब चलते हैं अपने गंगा जी की ओर। तो मिलते हैं अभी थोड़ी देर में हाईवे के साइड। सो गाइस हम आ चुके हैं हाईवे पे और देख सकते हैं हम गणेश जी को लेके चल पड़े हैं और गाड़ी मैंने अपने हाथ में ले ली है। तो गाइस अब पहुँचते हैं राजघाट और मिलते हैं राजघाट में नहीं, नरोरा में। नरोरा चलते हैं, बाइक से आए हैं हम लोग। और हमारे गणपति बप्पा को भी दिखाता हूँ मैं आपको, अभी रुकिए अभी दिखाता हूँ। तो बैठा हमारे गणपति बप्पा मोरिया, जल दिया। तो गाइस चलते हैं और मिलते हैं हम नरोरा में। तो आप बने रहिए, आप वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो को शेयर जरूर करना। तो बने रहिए, वीडियो में मिलते हैं नरोरा में। आप देखिए लोग वहाँ छोटे हाथियों से जा रहे हैं अपने गणेश जी ले लेकर। आधे से ज़्यादा लोग तो पहुँच चुके हैं, आधे लोग अभी पहुँचेंगे और पहुँच रहे हैं। तो लोग गणपति बप्पा मोरिया, अगले बरस तू जल दिया। देखिए गाइस हम चल रहे हैं हाईवे पे और देखिए गणपति बप्पा जी सामने आपको दिख रहे होंगे। गणपति बप्पा मोरिया। तो गाइस देखिए इतने भयंकर और इतने सुंदर गणेश जी, मज़ा आ गया इन्हें देख के। तो बोलो गणपति बप्पा मोरिया। बोल गणपति बप्पा मोरिया। सो गाइस हम आ चुके हैं नरोरा। आप देख सकते हैं सामने ये नरोरा का डैम। तो गाइस चलते हैं अब नरोरा के साइड। देख सकते हैं हम नरोरा के साइड है, नरोरा में है। ये नरोरा का नज़ारा है, आप सब लोग देख सकते हैं। क्या क्या वो कोई फैक्ट्री है? फैक्ट्री है तो पावर प्लांट है। तो गाइस पहुंचने वाले हैं गंगा जी और शायद भीड़ होगी बहुत क्योंकि विसर्जन है।
देखते हैं कैसा सीन है गंगा जी का। तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और शेयर करना जरूर जरूर जरूर। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करवाओ और बताया करो गाइस ब्लॉग कैसा लगा। कोई चीज़ ख़राब लगा करे बता दिया करो यार, नया नया ब्लॉगर है, कुछ पता नहीं है, हमारे बता दिया करो। चैनल को सब्सक्राइब करो ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़, आप लोगों के साथ की ज़रूरत है बहुत। देख सकते हैं हम आ चुके हैं गंगा जी के पास और भीड़ दिख रही है। देखते हैं क्या सीन है। सीन जरा कर्रा लग रहा है। ये जा रही है डैम के रास्ता, यहाँ पे भी आएंगे हम, आपको भी दिखाएंगे यहाँ पे अभी डैम। ये देखिए यहाँ पे एक बोर्ड तो गिरा था मंदिर, देख सकते हैं गाइस सीन नरौरा का। गाइस अभी मिलते हैं, अंदर को जाके देखें गाड़ी वाड़ी कहाँ खड़ी करें। बने रहिए, देखते रहिए आप ये गाड़ी। और चलते हैं अंदर गंगा जी के पास। आप देख सकते हैं नरौरा का सीन। ज़्यादा भीड़ नहीं लग रही है, कुछ लोग राजगढ़ जाते हैं, कुछ लोग नरौरा आते हैं। इस मारे दोनों तरफ भीड़ बढ़ गई है। तो गाइस आप सब लोग देख सकते हैं कैसा सीन है। चलो चलते हैं, मैं आपको सबसे पहले गंगा जी दिखाता हूँ, गणेश जी को भी दर्शन कराता हूँ। गंगा जी के जय हो गंगा मैया। बोलो गणपति बप्पा मोरिया। देखिए हमारे गणेश मंदिर वाली गणेश जी हमें मिल चुके हैं। आप देख सकते हैं उनका विसर्जन होने जा रहा है। आरती चालू हो गई हमारे गणेश जी भगवान के, गणपति जी की। अभी नहीं मोरिया गणपति बप्पा मोरिया गणपति बप्पा मोरिया। अगले बरस तू जल्दी आ, अगले बरस तू जल्दी आ। गणपति बप्पा मोरिया गणपति बप्पा मोरिया। 1 2 3 4 गणपति की जय जयकार। 1 2 3 4 बाबा तेरी जय जयकार। 1 2 3 4 बाबा तेरी जय जयकार। गणपति बप्पा मोरिया गणपति बप्पा मोरिया गणपति बप्पा मोरिया। अगले बरस तू जल्दी आओ, अगले बरस तू जल्दी आओ, अगले बरस तू जल्दी आओ। गणपति बप्पा मोरिया। ठीक है गाइस, विसर्जन हो रहा है गणेश जी का।
तो गाइस हो चुका है गणेश मंदिर के गणपति बप्पा का विसर्जन। देखिए अब दिख भी नहीं रहे हमारे गणपति बप्पा, और इन बच्चों ने गणपति बप्पा का विसर्जन कर दिया, छोड़ दिया है उन्हें। हमने गणपति बप्पा जी दे दिए और जो ज़्यादा विसर्जन करने जाओ भाई, सामने करिए, हमें दिखाते हुए करिए। बोलो गणपति बप्पा मोरया, अगले वर्ष चल दिया। हमारे गणेश जी गए। जय हो गणपति बप्पा मोरया, अगले वर्ष चल दिया। जय हो गणपति बप्पा। जी मिस यू गणपति बप्पा जी, जल्दी आना और सबको खुश रखना, सबको अच्छा सा रखना। तो गाइस अब नहाने का प्रोग्राम बनाते हैं और नहाने जाते हैं। गणपति विसर्जन कर दिए हमने, तो बने रहिए। अभी और भी कुछ दिखाता हूँ मैं आपको, नहाते वक्त वीडियो बनाता हूँ, ब्लॉग बनाता हूँ। तो गाइस जा रहे हैं अब नहाने गंगा जी में। देख सकते हैं आप मुझको परछाई में, मोबाइल खराब ना हो जाए मेरा। ओ झाले मत भाई, देख सकते हैं सब लोग नहा रहे हैं और हम भी चले नहाने। बढ़िया बढ़िया गाइस, हम अब निकल के आ चुके हैं और पहनते हैं कपड़े वपड़े। हम नहा लिए, अब घूमेंगे हम नरौरा, देखेंगे, खाएंगे, पिएंगे। तो आज तैयार होते हैं और चलते हैं। तो गाइस हम सब ऊपर आ चुके हैं और हम जा रहे हैं खाने पीने, कुछ घूमने। तो गाइस देख सकते हैं आप, भीड़ बढ़ चुकी है अब। सही है, हम सही टाइम पे विसर्जन कर दिए और सही टाइम पे नहा लिए। तो गाइस अब चलते हैं बाहर की ओर। सब लोग अपने गणेश जी लेके आ रहे हैं विसर्जन के लिए और भीड़ बढ़ती जा रही है। यहाँ सब देखिए, सब मेले टाइप का लगा हुआ है, खूब प्रसाद मिल रहे हैं, खिलौने की सब दुकानें हैं। तो अब चलते हैं बाहर की ओर, देखते हैं क्या सीन है। कुछ खाते पीते हैं, देखते रहिए, पूरा ब्लॉग देखना और मज़ा आए तो बताना गाइस। चलते हैं बाहर की ओर। और नरौरा का मटरा आपको पता होगा, फेमस है। तो अभी देखते हैं, खाते हैं, आओ भाई। तो गाइस अब हम आ चुके हैं मटरा खाने, खाते हैं मटरा। भैया 2 पत्ते लगा दियो मटरा के। हम खाते हैं मटरा। वो मटरा कुलचे भी खागा, मटरा खागा। 2 पत्ते मटरा ही लगा दो और एक पेप्सी ले ले, पानी ले ले। देख सकते हैं हमारा आ चुका है मटरा का पत्ता। देखिए जो चटपटा सा, खट्टा सा, मज़ेदार सा पत्ता। यहाँ का मटरा फेमस है। नरौरा आए और मटरा नहीं खाया तो कुछ नहीं खाया। तो वैसे खाते हैं, आइए। तो आज देख सकते हैं आप, कितना अच्छा सुंदर नज़ारा, कितने अच्छे गणेश जी हैं। तो गणेश जी बैठे इतने प्यारे, तब इनका विसर्जन होगा। पर सब गाइस हम लेट हो रहे हैं, अब हम चलते हैं ज़रा। इस बार हम इनका विसर्जन नहीं देख पाएंगे, पर हमने गणेश जी बाबा के मंदिर, जो गणेश जी आए थे, गणेश जी मंदिर बाबा के जो गणेश जी आए थे, हमने उनका विसर्जन देखा और आपको भी दिखाया। तो गाइस चलते हैं बाहर की ओर। मैं अभी दोबारा आया था, ये आप सबको दिखाने दोबारा नज़ारा। चलते हैं अब बाहर की ओर और मिलते हैं अब डैम पर। मैं आपको दिखाता हूँ डैम, नरौरा घाट का डैम। चलो देखिए, गणेश जी आना अभी बंद नहीं हो रहा है, आते जा रहे हैं, आते जा रहे हैं। अभी तो बहुत सारे गणेश जी आने बाकी हैं।
सब धूमधाम मस्ती से अपने अपने गणेश जी ला रहे हैं। आप लोगों को डीजे की आवाज़ आ रही होगी। सब लोग खूब धूमधाम से गणेश जी लाते हैं। देख सकते हैं आप कितनी गाड़ियां खड़ी हुई हैं। सब अपना अपना विसर्जन करने आए हैं। हम हाईवे की तरफ हैं। ये चक्का जाम हो चुका है, तो सब लोग हो चुके हैं कि नरौरा में जगह नहीं बची। बस में भी गणेश जी, हर जगह गणेश जी गणेश जी गणेश जी। देख सकते हैं जाम लग चुका है। चल जाम लग गया भाई साहब। गाइस देख सकते हैं आप कितनी भीड़ आ चुकी है। गणपति बप्पा मोरया, अगले बरस तू जल्दी आ। गणपति बप्पा मोरया। आज हम चक्का जाम हो चुका है। चक्का जाम, गणेश जी भगवान ने चक्का जाम कर दिया है सब कुछ। निकाल लो, ये निकाल लो, इधर निकल जाएंगे। दिए रेस दिए रेस दिए, अगर रेस दे दे। हाँ से रेस दे दो। तो हम अब बाय बाय करते हैं नरौरा घाट को और हम निकल पड़े हैं अपने घर के साइड। बाय बाय, जय गंगा मैया। आप भीड़ देख सकते हैं, आप भीड़ देख सकते हैं, भीड़ देख सकते हैं। इसी बात पे बोलो गणपति बप्पा मोरया, जल्दी आ। तो ऐसा चलते हैं घर की साइड। बाय बाय, टाटा सी यू। नरौरा घाट, गणपति बप्पा मिलेंगे। मिलते हैं अगले ब्लॉग में और ऐसे ही रहना मेरे बने चैनल पे और प्यार और हमेशा साथ देते रहना। तो गाइस चलते हैं, बाय बाय।